गुड इवनिंग फ्रेंड्स। ये मैम हमारे पास में आई थी और नेक पेन की शिकायत लेकर के आई थी। जब हमारे पास आई थी ये ऑलरेडी मैडम MRI करा चुकी थी और किसी डॉक्टर के पास में ट्रीटमेंट भी लिया था। वो डॉक्टर साहब का हम नाम नहीं लेंगे। और MRI में इनका C3 C4 के बीच में डिस्बर्स था और नर्व कंप्रेस कर रही थी, जिसकी वजह से इनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी। ये डेस्क जॉब करती हैं, इनका सिटिंग जॉब है और अभी हमारे यहाँ फिजियोथेरेपी ले रही हैं। फिजियोथेरेपी के बाद में आज हम इनका एक एक्सपीरियंस फीडबैक वीडियो रिकॉर्ड करेंगे और मैडम से पूछेंगे इनको कैसा लगा, क्या लगा। मैडम थोड़ा अपने बारे में बताइए हमें। सर, जब मैं यहाँ आई थी आई वॉज फीलिंग सीवियर बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस था मेरे को। मुझे डॉक्टर ने कहा कि आपको कंटिन्यूस दवा लेनी पड़ेगी एंड दवा लेने के बाद भी इट वाज नॉट मच इफेक्ट नहीं था मेरे को। एंड आई हैड हर्ड अ लॉट अबाउट यू, तो बिकॉज ऑफ विच आई केम हियर and from the day one itself when sir did chiropractic on me, usi din se I had a very good relief for my neck pain and back pain too. That was the first day itself, it was good relief. Then I continued the therapy yahan aake and I feel I'm very happy that I came to sir's center and it has given a good relief. My back pain is gone now and even spondylitis I don't have to take any much medicines also. I don't take medicines at all. Before तो without medicine मेरे को दर्द में कंट्रोल नहीं होता था। अभी तो मुझे बिल्कुल ही दवाई लेने की जरूरत नहीं है। I stopped my medicine and it's lot of relief I feel about it and it's good. Without any medicines, sir does the therapy here and I'm very happy that I am here and I got to know him and I got the treatment done here in Divine Touch. थैंक यू सर। थैंक यू मैम। एक नया जो एक्सपीरियंस अभी आपको मिला कि बिफोर कमिंग हियर, यहाँ के आने के पहले आपको मेडिसिन इतना ले रहे थे और सारी चीजें, तो अभी हमने 4-5 years you are taking the medicine and here we had not given any kind of medicine, any painkiller. We had just given her some supplements, nutritional supplement. अभी हमने कोलेजन मैडम को दिया है और ग्लूकोसामाइन दिया है। वो नेचुरल फूड का सप्लीमेंट है, दैट इज नॉट मेडिसिन और वो जरूरी है मैडम को, इसलिए हमने वो प्रोवाइड किया। That is for the calcium. That is the normal. और बाकी जो अभी नया कॉन्सेप्ट हम लेकर के आए कि बिना मेडिसिन के ट्रीटमेंट कर रहे हैं, वो आपको कैसा लगा या और लोगों को क्या बताना चाहते हैं? It is just with the chiropractic that you are doing instead of using any medicine, taking any medicine inside. And it is and तुरंत relief है। मेडिसिन में तो आपको टाइम लगता है, you have side effect also. But this kind of thing what sir is doing is you get immediate relief. ये नहीं कि आप 4-6 दिन या 2-4 हफ्ते आए तब जाके आपको रिलीफ मिलेगा। But right now I have felt not once, several time कभी मैं शिकायत लेके आती थी, सर यहाँ पे दर्द हो रहा है, यहाँ पे दर्द हो रहा है। उस इमीडिएटली सर कुछ करते थे, chiropractic करते थे और तुरंत रिलीफ। I used to feel relief and it's not that कि बाद में फिर से आ जाता और something like that. It was तुरंत immediate effect I had in that. थैंक यू मैम। एक परमिशन चाहिए क्या वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? थैंक यू मैम। एक कभी कैरो प्रैक्टिस करेंगे मैडम का और उसके बाद अभी ये वीडियो में एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि जो भी ये वीडियोस को देख करके प्रैक्टिस करते हैं, नॉन प्रैक्टिस करते हैं, उनको स्ट्रिक्ट वार्निंग है, इस तरीके का काम न करें। हम लोग कायरोप्रैक्टिस सर्टिफाइड हैं या फिर क्वालिफाइड फिजियोथेरेपिस्ट हैं, मास्टर्स हैं फिजियोथेरेपी में। हर वीडियो में मैं बोलता हूँ, लेकिन मेरे पास अभी कंप्लेन आ रही है कि इस तरीके का वीडियो देख करके आप लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं और मैं वार्निंग दे रहा हूँ। आप लोगों के खिलाफ में FIR भी हो सकता है। इस बारे में आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जो लोग क्वालिफाइड नहीं है और नॉन प्रैक्टिस करें। ये काम नहीं करना है, ह्यूमन बॉडी के साथ खिलवाड़ नहीं करना है। आप प्रैक्टिस करिए, पढ़ाई करिए, एक क्वालिफाइड प्रैक्टिसनर बनिए, उसके बाद में प्रैक्टिस करिए। ढीला छोड़िए, रिलैक्स, एक लंबी सांस छोड़िएगा, रिलैक्स, बस, बहुत बढ़िया। लंबी सांस छोड़िएगा, ठीक, लंबी सांस पूरा छोड़िए, पूरा छोड़ना, गुड। लंबी सांस पूरा छोड़िए, ठीक, आ जाइए।